छोड़ दो मुझे, छोड़ दो, जाने दो। अबे मैं यहाँ कैसे आ गया? हमने बचाया तुम्हें, हम तुम्हारी समस्या दूर करेंगे। ये देखो, ये जादुई चौक है। मैं इस चौक से दीवार पे जो भी लिखूंगा तुम्हें प्राप्त हो जाएगा। तो एक काम करो, मुझे खूब सारे पैसे दे दो। अरे इतने सारे पैसे! नाग, तुम एक काम करो, मुझे अमर भी कर दो। नाम क्या है तुम्हारा? नितेश। आज से तुम अमर हो। सच में? एक काम करो, तुम मुझे गोली मार के दिखाओ। अरे मैं अमर हो गया! यस! ये तो मर गया। ये मर कैसे सकता है? ये तो अमर है ना। अरे इसने तो अमर पे मुझ के अमर को मर कर दिया।